हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। और इतना सारा प्यार और इतने सारे सपोर्ट देने के लिए आप लोग को मेरे दिल से मैं आभारी हूँ। और मेरे साइड से भी हर किसी को बहुत सारा प्यार। और आज मैं ऑपरेट करने वाली हूँ दिल्ली से नायरोबी वाली फ़्लाइट। और अभी मैं रेडी होके अपना कैब का इंतज़ार कर रही हूँ। और जब कैब आता है तो देखते हैं रास्ते में मैं आपको क्या क्या दिखा सकती हूँ। और नायरोबी पहुँचने के बाद भी मैं आपको होटल टूर देने वाली हूँ। उसके बाद वहाँ पे मैं 2 दिन स्टे कर रही हूँ और 2 दिन स्टे में मैं क्या क्या करती हूँ आई शेयर विथ यू गाइज एवरीथिंग। और मुझे विश्वास है कि आपको बहुत मज़ा आएगा ये वीडियो देख के। सो स्टे ट्यून और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन तो बिल्कुल दबाइएगा। सो स्टे ट्यून। ये देखिए दोस्तों, मैं रेडी होके एकदम कैब का इंतज़ार कर रही हूँ। सो आई एम रेडी। तो मेरा कैब आ गया, अभी मैं नीचे जा रही हूँ। आज बहुत लेट हो गया लग रहा है मुझे। तो मैं ये अपनी फ्रेंड वगैरह को बाय करते हुए अपने कैब में चढ़ते हुए निकल पहुंच जाती हूँ मैं अपने ऑफिस, जहाँ पे मुझे बीए टेस्ट वगैरह करना होता है बिफोर फ्लाइट। तो लिफ्ट के इंतज़ार में मैं वेट करती हूँ 2 मिनट के लिए। उसके बाद सब फॉर्मेलिटी ख़त्म करके हम पहुँच जाते हैं एयरक्राफ्ट में और अपना काम शुरू हो जाता है। ये आफ्टर फ्लाइट के लिए जो जो भी लगेगा हम पहले से प्रिपेयर करते हैं। और ये हो रहा है हमारा टेक ऑफ का तैयारी। और हम आफ्टर लैंडिंग के बाद मैं आपको ये वीडियो दिखा रही हूँ। तो इसके बाद हम अपनी बैगेज वगैरह निकालते हैं और हम पहुँच जाते हैं नायरोबी। तो ये रास्ते में जो पड़ता है मैं आपको दिखा रही हूँ। हाय गाइस, मैं 7 घंटे की फ़्लाइट के बाद फाइनली आई एम इन नायरोबी। तो मैं आपको थोड़ा सा मेरा रूम दिखाना चाहती। सो दिस इज़ द एंट्रेंस। आई केप्ट माई बैग असाइड. So this is my bed, this is the room. It's really amazing. So here are some liquors, but I'm not using it. Some coffees. Let's see what is. Oh wow, we have lots of cold drinks. We have chocolates. Wow, we have Snicker, apple juice, orange juice, some snacks, and this is me. I'm literally tired. And this is the washroom. Hey. So it's around, I guess, 8 p.m. right now in Nairobi, and according to Indian time, I guess it's 10:30 in the night. So I'm literally tired. I think you can see the tiredness in my face. सो आई कैच यू आफ्टर सम टाइम। और कल का वीडियो और मज़ेदार होने वाला है क्योंकि आज तो मैं रात को कहीं आपको दिखा नहीं पाऊँगी। सो कल हम देखेंगे जिम और स्विमिंग पूल। सो स्टे ट्यून टिल देन। हेलो गाइस, वेलकम बैक। द नेक्स्ट डे इन नायरोबी। आई जस्ट वॉक अप एंड इट्स अराउंड 9:20 in the morning. I slept according to the Indian time, that's why you can see I'm feeling really sleepy right now, but I need to go for my breakfast. So I'll just be quick and I'll be ready for my breakfast and see you guys. तो मैं जल्दी जल्दी फ्रेश हो जाती हूँ क्योंकि मेरी फ्रेंड मुझे वेट कर रही है नीचे। इतना सो गई गाइस, फिर भी नींद ही पूरा नहीं हुआ। चलो जल्दी जल्दी फ्रेश हो जाते हैं। सो मुँह धोने के बाद थोड़ा सा फ्रेश फील कर रही हूँ। अभी जल्दी जल्दी से थोड़ा सा स्किन में टोनर वगैरह लगा के आई जस्ट चेंज माय ड्रेस। अभी मैं फटाफट स्किन केयर कर लेती हूँ। So guys, I'm ready for my breakfast. This is my breakfast look. Simple सिंपल सा डेनिम है, सिंपल सा टी शर्ट है।
तो अब हम मिलते हैं आपसे डायरेक्टली ऑन ब्रेकफास्ट बुफे. टिल देन स्टे ट्यून. Catch you up soon. So you get breakfast. ये सब मीठा में. This is matar paneer and paratha. Here we have veg rice. Roasted potato. Omelets बंदा हुन्छ त यहाँ. There are some fruit का options. बस बुफे आप लोग को दिखाने के बाद. और ये मेरी प्यारी सी फ्रेंड है. मेरा प्लेट full of fruits and some eggs, some chicken masala, chicken sauces, sauteed vegetables and थोड़ा सा मैंने राइस ले लिया ताकि मुझे क्रेविंग ना हो बोल के. और बाहर का नज़ारा आप देख सकते हो. ये दूसरी आ गई है. इसको ना बहुत गुस्सा आ रहा था कि ये ना अपनी वीडियो में अपनी प्लेट दिखा रही थी, तो मैंने इग्नोर कर दिया. तो फिर मैं बोलती हूँ नहीं बहन अपनी प्लेट दिखा दे, तो गुस्सा मत कर. कॉफ़ी आ गया. इट्स टू गुड. देख सकते कितना प्यारा कॉफ़ी है. तो जो भी ब्रेकफास्ट पे लेके आई थी अभी मैं खाना शुरू करती हूँ और हम बहुत सारे बातें करते हैं अपने फ्रेंड के साथ. हेलो गाइस, तो ब्रेकफास्ट मैं करके अभी रूम पे आ गई हूँ. तो मैं प्लान कर रही हूँ कि अभी मैं थोड़ा सा फ्रेशन अप होके फिर अराउंड 2 आई विल गो टू द जिम एंड आई विल शो यू व्हाट आई डू इन द जिम. तो गाइस मैं ब्रेकफास्ट करके आ गई हूँ और अभी थोड़ा बोरिंग हो रहा है क्योंकि यहाँ पे मुझे 2 दिन रहना पड़ेगा. तो मैंने सोचा चलो कुछ डायरी में नोट कर लेते हैं एज़ यूजुअल. जैसे मैं अपना जर्नल हमेशा बनाती हूँ अकॉर्डिंग टू माय डायरी कि मुझे आज क्या क्या करना है और आज का दिन मैं कैसे स्पेंड करूँगी. ऐसे जर्नल बनाने से क्या होता है ना, आपके लाइफ में ना देयर विल बी अ डिफरेंट चेंज, क्योंकि यू विल प्लान अकॉर्डिंग टू योर डे, अकॉर्डिंग टू द आवर, तो कुछ भी मिस आउट नहीं होता है. और ऐसा बनाने से ना इट विल बी अ गुड हैबिट फॉर यू. तो मैं हमेशा ऐसा करती हूँ. तो देखती हूँ आज मुझे क्या क्या करना है, तो मैं उसका जर्नल बनाती हूँ. तो टिल देन स्टे ट्यून. गाइस वेलकम बैक अगेन. तो थोड़ा सा रेस्ट करके मैं अभी जा रही हूँ जिम. So this is my outfit and I got ready. I'm going to the gym and मेरे साथ मेरी एक क्रू फ्रेंड है, वो मेरे साथ जा रही है. So let's see हम क्या क्या करते हैं जिम में, कितनी मस्ती करते हैं, हम आपको भी दिखाएंगे. So guys my workout is done. सब तो मैं आपको नहीं दिखा पाई बट इतना दिखा पाई. गाइस मैं जिम जाके आ चुकी हूँ और मैं आपको ज़्यादा कुछ दिखा नहीं पाई जिम में क्योंकि वहाँ पे ना फ़ोन रखने का स्पेसिफिक जगह ही नहीं है. तो मुझे ना वो एडजस्ट करके दिखाने में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था. तो इसीलिए जितना थोड़ा बहुत मैंने डाल रखा है, तो आई होप नेक्स्ट टाइम मैं आपको बेटर करके दिखाऊं. डेफिनेटली मैं बेटर करके ही दिखाऊंगी, बट इसके बार मैं इतने ही दिखा पाई हूँ. और अब हम प्लान कर रहे हैं स्विमिंग पूल जाने का. वैसे स्विमिंग तो उतना खास करना मुझे आता है नहीं, बट आई विल ट्राई. बस आई जस्ट वांट टू एंजॉय. तो जितना मैं दिखा पाऊँगी मैं उतना आपको दिखाऊँगी. वही है ना, अभी फ़ोन रखने का जगह मिलता ही नहीं है. फिर भी मैं ट्राई करूँगी आपको दिखाने का द बेस्ट. टिल देन स्टे ट्यून. So I am going towards swimming pool. नॉर्मल सा कैजुअल सा हाफ पैंट पहना है मैंने, टॉप्स डाला है. मैं अभी आ चुकी हूँ स्विमिंग पूल में. तो मैं आपको दिखाती हूँ कैसा दिखता है. ये मेरी फ्रेंड है, थोड़ी सी पिक्चर वीडियो क्लिक कर रही है. तो प्यारा है. और यहाँ बाहर का नज़ारा तो इट्स वाह. 1 2 3 go.
यार हमें पहले आना चाहिए था यहाँ पे, लेकिन अभी टाइम नहीं होंगे ना। हाँ वो भी है। देख मेरा अभी भी ठीक आ रहा है। तो ये स्विमिंग करने के बाद मैं आपको थोड़ा सा नज़ारा दिखा रही हूँ। देखिए कितना हसीन नज़ारा है ये। तो उसके बाद मैंने ना एक ड्रिंक ऑर्डर किया था, तो वो मैंने इंजॉय किया। तो गाइस मैंने अपने रात का डिनर मंगा लिया है। मैंने मंगाया था चिकन सैलेड। लेट्स सी हाउ इट इज़ एंड द कप ऑफ ग्रीन टी इट्स हियर। सो लेट्स सी एंड लेट्स टेस्ट इट। तो उसके बाद बताती हूँ ये कैसा था। ये पहन लिया है बच्चा जैसा, नैपकिन जैसा, क्योंकि मैं बहुत गिरा के खाती हूँ। तो ये सॉल्ट एंड पेपर इन्होंने दिया है। पैकेजिंग इज़ गुड, इट्स रियली गुड। तो यहाँ पे हम डालते हैं थोड़ा सा पेपर। बैकग्राउंड में मेरी टीवी चल रही है। चलो लेट्स टेस्ट इट। इट्स यम। इट इज़ रियली नाइस। तो रात का डिनर करने के बाद मैं सोचती हूँ खाने के बाद तुरंत तो नहीं सोया जा सकता है, तो हम आ जाते हैं फिर पूल साइड में नाइट का व्यू देखने के लिए। आज का डे 3 और डे 3 का ब्रेकफास्ट मैं आपको दिखा रही हूँ। मेरा ब्रेकफास्ट है, यहाँ पे छोला है, चिकन सॉसेज, चिकन सॉटे विद हनी एंड सम फ्राइड राइस, एंड यहाँ पे मेरा फ्रूट्स और सम बॉइल्ड एग। Actually, Nairobi is famous for the safaris and the animals. That's why यहाँ पे जो भी चीज़ मिलती है वो सब एनिमल से रिलेटेड ही होती है। तो अभी मैंने एक फ्रिज मैग्नेट ले लिया है जो मैं आपको घर जाकर दिखाऊंगी। हमारा क्रू लाउंज है, इट्स रियली प्रिटी, देख सकते हो ऊपर ऐसा है। और ये क्रू लाउंज है, यहाँ से बाहर का नज़ारा बहुत प्यारा दिखता है। और यहाँ पे कुछ बुक्स रखे हैं, द वर्ल्ड लास्ट मिस्ट्री, द इंस्पिरेशन ऑफ द जनरेशन, द लॉट्स ऑफ बुक्स। सी इज़ माई फ्रेंड। तो हमें अब ब्रेकफास्ट करके आए थे, तो सोचा क्रू लाउंज में कुछ है क्या जो हम खा पाए बात के लिए। तो चलो देखते हैं क्या है। आइजा। तो यहाँ अंदर भी है लाउंज, और यहाँ पे बिस्किट्स वगैरह पड़े हैं, तो मैं सोच रही हूँ मैं 1-2 ये लेके जाऊँ ताकि मैं चाय के साथ खा पाऊँ। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक अगेन। और आज मेरा 2 दिन का लेओवर ख़त्म हो चुका है। सो मैंने थोड़ा सा चाय बना लिया क्योंकि आई एम गेटिंग रेडी। मेरा आज रात का रिटर्न है दिल्ली। मेरा लेओवर ख़त्म हो चुका है, तो मैं जल्दी जल्दी रेडी हो रही हूँ। और फ़ोन रखने का जगह तो है नहीं यहाँ पे, तो जैसे तैसे मैनेज कर रही हूँ। थोड़ा सा मैंने चाय बना लिया और थोड़ा सा मैंने पास्ता बना के रख दिया ताकि मैं अभी जाने के टाइम में खा लूँ, मुझे रात को भूख ना लगे। क्योंकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा फ़्लाइट का खाना खाना इग्नोर करती हूँ। जितना हो सके मैं घर से जो बनाया है मैं वही खाती हूँ। अभी इतने 2 दिन में तो जो घर से लाया था वो खाना भी ख़त्म हो गया, तो इसीलिए रेडी टू ईट खाना पड़ रहा है। तो वही है गाइस, अभी मैं रेडी होती हूँ फटाफट से, उसके बाद मैं आपको मिलती हूँ थोड़ी ही देर में। मैं रेडी हो चुकी हूँ एंड आई एम रेडी टू गो बैक टू दिल्ली। और ये मेरा स्ट्रॉलर रेडी है, तो आई एम जस्ट गोइंग टू द लॉबी एंड आई विल डू चेकआउट। एंड ये आई एम हैप्पी बिकॉज आई एम गोइंग बैक टू माई कंट्री। सो आई डोंट नो मैं आपको लैंडिंग या टेक ऑफ का वीडियो दिखा पाऊँगी या नहीं, बट फिर भी ट्राई करूँगी दिखाने का। अगर नहीं दिखा पाई तो आई एम सो सॉरी अभी से। और अगर नहीं होते तो सीधा हम मिलते हैं ट्रांसपोर्ट में, मिलेंगे दिल्ली लैंड होने के बाद। टिल देन एंजॉय, बाय बाय।
नायरोबी से निकल जाते हैं, ये होटल का लास्ट व्यू है। उसके बाद हम एयरपोर्ट भी पहुंच जाते हैं और वहाँ पे फॉर्मेलिटीज़ वगैरह सब ख़त्म करके हम ऑन बोर्ड चले जाते हैं। और ये फाइनली हम दिल्ली पे हैं। ये दिल्ली का सुबह का मॉर्निंग व्यू आप देख सकते हो। तो गाइस, और भी मज़ेदार वीडियो देखने के लिए डू सब्सक्राइब माय चैनल एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। बाय बाय।